क्या आपके भी ज्वाइंटों में कटक कटक की आवाजें आती है? आपको भी पुराना कमर में दर्द रहता है या आपके घुटने में दर्द रहता है? घुटने में दर्द क्यों होता है? या तो हमारा वजन ज्यादा होता है या हमारी कई बार उम्र ज्यादा होने की वजह से भी घुटने में जो हड्डियां हैं वो नजदीक आ जाती है और गैप कम हो जाता है। उठते बैठते वक्त टच करती है हड्डियां तो दिक्कत बहुत आती है, सूजन भी आ जाती है। या फिर घुटने में कोई चोट लगने की वजह से उसमें सिनोवियल फ्लूइड फट जाता है, तब भी बहुत ज्यादा दिक्कत आती है। तो इसको ठीक करने के लिए 5 चीजें आज आपको बता रहा हूं। सबसे पहले आपको नागौरी अश्वगंधा लेना है, दूसरा आपको सफेद मूसली लेनी है, तीसरा आपको बबूल का गोंद आपको लेना है, चौथा आपको मोच रस लेना है, पांचवा आपको गोंद कतीरा लेना है। इनकी सबकी क्वांटिटी 50-50 ग्राम ला करके मार्केट से महीन बारीक पाउडर कर लेना है और एक डिब्बे में भरकर रख लेना है। आधा आधा चम्मच सुबह और शाम खाना खाने से 1 घंटा पहले आपको दूध के साथ सेवन करना है। और इस फार्मूले को आप 1.5 महीने से लेकर के